हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आए हो अच्छे होंगे गाइस। आज हम एक चीज़ दिखाने वाले हैं और वो भी आइसर की पावर। अब पावर क्या चीज़ होती है वो देखो गाइस। जो मान के चलो, जब 2 ट्राली होती है ना, बिग ट्राली गाइस, वो तुम्हें दिखाएंगे हम खींच के, वो भी सही। अगर लगा लेते हैं गाइस, फिर लगा लेते हैं, लग गई गाइस। चलो अब गाइस, अब बढ़ा के दिखाएंगे आगे। चलो भाई बढ़ाओ। भाई बढ़ चुका है, अभी बढ़ रहा है ये भाई बढ़ गया। ओ भाई पूरा खड़ा हो गया, भाई खड़ा हो गया पूरा ट्रैक्टर। भाई सब गाइस, भाई लाइक ठोक दो भाई, लाइक ठोक दो भाई, आइसर के लिए लाइक ठोक दो भाई, लाइक सब्सक्राइब कर दो भाई सब।